डॉक्टर था, हार्ट का ऑपरेशन करता था, तो अपनी कार को ठीक कराने के लिए मिस्त्री के पास गया। तो उसने कहा इंजन का काम करना पड़ेगा, कर दे। इंजन ठीक कर दिया। तो जब डॉक्टर गाड़ी लेने आया तो इंजन वाले ने बोला, डॉक्टर साहब आप भी लोगों का इंजन ठीक करते हैं, मैं भी गाड़ियों का इंजन ठीक करता हूँ, फिर आप मुझसे इतना ज़्यादा कैसे कमाते हैं? उसने कहा तू चालू गाड़ी का इंजन ठीक करके बता।